कभी नोटिस किया है ये छोटा सा होल एयरप्लेन विंडो में? तुम्हें लगेगा ये डिफेक्ट है या बस कोई रैंडम डिजाइन चॉइस, पर ये एक्चुअली एक बहुत इंपॉर्टेंट सेफ्टी फीचर है। देखो, एयरप्लेन विंडोज सिर्फ एक पीस ऑफ ग्लास नहीं होते, ये 3 लेयर्स ऑफ एक्रिलिक से बेन होते हैं। आउटर लेयर वो है जो हाई एल्टीट्यूड के एक्सट्रीम प्रेशर को फेस करता है। वो छोटा सा होल यूज ब्लीड होल कहते हैं। ये मिडिल और आउटर पेन्स के बीच एयर प्रेशर रेगुलेट करता है। ये कैबिन प्रेशर को बैलेंस करने देता है, इसलिए अगर आउटर पेन क्रैक हो जाए तो मिडिल पेन प्रेशर होल्ड कर सकता है। कैटास्ट्रॉफिक विंडो फेलियर रोकता है। प्रिटी कूल, राइट? अगली बार जब फ्लाई करो, थोड़ा क्लोज लुक लेना, तुम्हें पता चलेगा एवरीडे ऑब्जेक्ट्स के हिडन सीक्रेट्स होते हैं। अपनी फेवरेट हिडन ऑब्जेक्ट फैक्ट्स कमेंट्स में शेयर करो।